हेलो गाइस, सभी को राधे राधे। तो गाइस अभी मैं जा रही हूँ खेत में। वैसे तो खेत का ही काम होता है, तो आप लोग सोचोगे कि ये रोज़ रोज़ बस खेत के बारे में दिखाती रहती, ये है वो है। अब गांव में खेतों में ही होता ज़्यादातर काम, और इतनी ज़्यादा धुंध पड़ चुकी है। इधर आसपास भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा। बारिश भी हो रही है, देख सकते हैं मेरे सिर कितने इधर बूंदा बूंदे गिर रही है। क्योंकि यहाँ पे लगे हुए बहुत ज़्यादा पक्षी